हाय, दिस इज पूनम शर्मा एंड वेलकम टू सद्भावना न्यूज। मध्य प्रदेश के 3 जिलों के कुक्कुट फार्म के पक्षियों सहित 32 जिलों में कौवों एवं जंगली पक्षियों के नमूनों में मंगलवार तक बर्ड फ्लू का संक्रमण पाया गया है। प्रदेश में 26 दिसंबर से अब तक करीब 3890 कौवों एवं जंगली पक्षियों की मृत्यु हो चुकी है। मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक प्रदेश के पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बर्ड फ्लू से अप्रभावित जिलों को सावधानी और सतर्कता बढ़ाने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा, प्रदेश में कौवों की मृत्यु से आरंभ हुआ बर्ड फ्लू राज्य के 3 जिलों के कुक्कुट फार्म सहित 32 जिलों में पहुंच चुका है। पटेल ने बताया कि झाबुआ, हरदा और मंदसौर में कुक्कुट फार्म में वायरस मिलने से मुर्गे मुर्गियों को मारकर दफनाने की और भारत शासन द्वारा जारी परामर्श के अनुसार कार्रवाई की गई है। उन्होंने कहा कि इन 3 जिलों के अलावा 29 अन्य जिले, जिनमें बुरहानपुर, होशंगाबाद, इंदौर, छिंदवाड़ा सहित कई शामिल हैं, इनमें कौवों एवं जंगली पक्षियों में बर्ड फ्लू पाया गया है। पटेल ने अप्रभावित जिलों के कुक्कुट फार्म व्यवसायियों से अपील की है कि वह पूर्ण सतर्कता बरतें। पक्षियों अथवा मुर्गियों में अप्राकृतिक मृत्यु की सूचना मिलते ही तत्काल अपने जिले के नियंत्रण कक्ष को सूचित करें। उन्होंने पशुपालन विभाग के अधिकारियों को एवियन इन्फ्लुएंजा के बचाव और रोकथाम नियंत्रण का भरपूर प्रचार प्रसार करने के निर्देश देते हुए कहा कि जलाशयों एवं अभ्यारण्यों पर भी निगरानी रखें। आकस्मिक स्थिति से निपटने के लिए आवश्यक पीपीई किट्स, उपकरण, दवाइयों का स्टॉक आदि तैयारियां चाक चौबंद रखें। पटेल ने बताया कि प्रदेश में अब तक 3890 कौवों और जंगली पक्षियों की मृत्यु की सूचना प्राप्त हो चुकी है। विभिन्न जिलों से 453 नमूने राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग अनुसंधान प्रयोगशाला भोपाल को जांच के लिए भेजे जा चुके हैं। Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.